Hello, good morning dear students, to all of you, how are you? I hope you are all fine. Dear students, myself Umashri Mathur from Kohinoor Kids Secondary School Academy, Neemkar Thana. And according to timetable, today is the day of social studies in class 4th, and here is your textbook for class 4th of social studies. The content for you for class 4th of social studies, and today we will read part 3rd of chapter 5th, Northern Plains. In our previous videos, we read in part 1st and 2nd of the chapter 5th about the Northern Plains, the rivers that originate from the Northern Plains, and three main river basins of the Northern Plains: the Satluj Basin, the Ganga Basin, and the Brahmaputra Basin. Know that the three main rivers originate and flow from the Northern Plains of India. The first one is Satluj, the second one is the Ganga, and the third one is the Brahmaputra River, and they form the basins of Northern Plains. Now we're starting the Satluj Basin. The Satluj Basin. River Satluj and its tributary Bias form the Satluj Basin. It lies in the western part of the Northern Plains in the Satluj Basin. It is very hot in summer and very cold in winters. These states of Punjab, and Haryana and the Union Territory of Chandigarh are located in this basin. Let us read the story of the Jatinder Singh to know about the people of the Satluj Basin. River Satluj or iski jo tributary yani sahayak nadi Bias hai, wo jo hai Satluj Basin banati hai. Ye jo hai western part, northern plain ke western part mein jo hai Satluj Basin banati hai. Ye jo basin hai wo summers mein bahut zyada hot aur winters mein bahut zyada cold hota hai. Is basin mein aane wali jo states hain wo hai Punjab aur Haryana ki states. चंडीगढ़ यूनियन टेरिटरीज भी जो है इस रिवर बेसिन में आती है. अरे क्या हो रहा है यहाँ. हम हैं जो जतेंद्र सिंह की स्टोरी पढ़ेंगे, जिससे कि हम हैं सतलुज बेसिन के बारे में और ज़्यादा अंडरस्टूड कर पाएँ. जतेंद्र इज़ ए फार्मर. जतेंद्र एक फार्मर है. द सतलुज बेसिन. River Satluj and its tributary Bias form the Satluj Basin. It lies in the western part of the Northern Plains. In the Satluj Basin, it is very hot in summers and very cold in winters. The states of Punjab and Haryana and the Union Territory of Chandigarh are located in this basin. So dear students, Satluj Basin hai wo jo hai Satluj aur uski tributary yani Satluj nadi aur uski tributary jo nadi hai Bias, उससे सतलुज बेसिन बनता है. ये जो है नॉर्थन प्लेन्स के वेस्टर्न पार्ट में है. सतलुज बेसिन है वो समर्स में बहुत ज़्यादा गर्म और जो है विंटर्स यानी सर्दियों में बहुत ज़्यादा ठंडा होता है. पंजाब हरियाणा की, पंजाब और हरियाणा की स्टेट्स हैं वो सतलुज बेसिन में ही सिचुएटेड हैं, और यूनियन टेरेटरी चंडीगढ़ है वो भी इसी बेसिन में सिचुएटेड है. Let us read the story of Jatinder Singh to know about the people of the Satluj Basin. Satluj Basin ko aur zyada acche se samajhne ke liye hum hain jo wahan ke logon ke bare mein aur zyada janne ke liye hum Jatinder Singh ki story ko read karenge. Jatinder is a farmer who lives in a village in Punjab. Most of the other villagers also do farming because the soil is very fertile and farmers get a lot of water from rivers for growing crops. Wheat, mustard and sugarcane are the main crops.
farmers also grow other crops like cotton, gram and oilseed. तो यहाँ के जतिंदर सिंह है वो एक जो है पंजाब के एक विलेज में रहता है. ज़्यादातर जो विलेजर्स हैं वो फार्मिंग करते हैं क्योंकि यहाँ की जो सॉइल है वो बहुत ज़्यादा फर्टाइल यानी उपजाऊ है, और फार्मर्स हैं उनको बहुत ज़्यादा जो वाटर है इन रिवर्स से मिल जाता है, सतलुज से और ब्यास से, अपनी क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए. यानी यहाँ के जो किसान हैं उनको सतलुज और ब्यास नदी से पानी मिलता है फसलों को उगाने के लिए. वीट, मस्टर्ड और शुगर केन है वो यहाँ की मेन क्रॉप्स हैं जो यहाँ पर बहुत ज़्यादा होती हैं. और फार्मर्स जो हैं दूसरी क्रॉप्स भी उगाते हैं जैसे राइस, कॉटन, ग्राम और ऑयल सीड यानी चावल, सूत और चना और तिलहन जिनसे तेल निकलता है. ऑयल सीड्स का मतलब वो ग्रेन्स या वो सीड्स जिनसे कि तेल निकलता है उन्हें हम ऑयल सीड बोलते हैं. आप वीट, मस्टर्ड, यहाँ पर जो है आप वीट, मस्टर्ड और शुगर केन के जो हैं फील्ड्स देख सकते हैं जो कि सतलुज बेसिन में सिचुएटेड हैं. ए पोल्ट्री फार्म, ये एक पोल्ट्री फार्म की इमेज है. इसको देखकर हम जो है इमेजिन कर सकते हैं कि यहाँ के जो लोग हैं वो साथ में जो है एनिमल रियर्स एनिमल्स को जो है रियर करते हैं और जो और भी ऑक्यूपेशंस करते हैं जैसे कि पोल्ट्री फार्मिंग, डेयरी फार्मिंग. तो इसके बारे में अब हम रीड करते हैं. Jatinder and his villagers also keep cows and buffaloes. They sell milk, curd, cheese and butter in the nearby towns and cities. Jatinder और उसके जो गांव वाले हैं वो cows और buffaloes रखते हैं. वो cows से और buffaloes से मिलने वाले जो product है जैसे milk, curd, cheese और butter इनको आसपास के towns और cities में sell करते हैं. Most of वो जो है हरियाणा के एक गांव में रहती हैं. जतिंदर की जो सिस्टर है वो हरियाणा के एक गांव में रहती हैं. और मोस्ट ऑफ द पीपल इन हर विलेजेस आर आल्सो फार्मर. उसके गांव के ज़्यादातर जो लोग हैं वो भी फार्मिंग करते हैं, वो फार्मर्स हैं. दे आल्सो प्रैक्टिस डेयरी फार्मिंग एंड पोल्ट्री फार्मिंग. इसके अलावा वो और भी काम करते हैं जैसे कि डेयरी फार्मिंग, इसके लिए वो एनिमल्स को रियर करते हैं, और पोल्ट्री फार्मिंग इट मीन्स उनसे एग और मीट लेने के लिए वो उनका भी पालन करते हैं. ए शुगर मिल एंड ए वेजिटेबल ऑयल मिल हैव ऑल्सो कम अप नियर द विलेज. उनके गांव के पास ही एक शुगर मिल और एक जो वेजिटेबल ऑयल मिल भी बनी हुई है जिसमें कि शक्कर बनाई जाती है. और वेजिटेबल ऑयल मिल में जो है ऑयल जो है रिफाइंड किया जाता है या फिर जो सीड से है ऑयल तैयार किया जाता है. मैनी विलेजर्स वर्क इन दीज मिल्स. कई विलेजर्स हैं वो इस मिल इन मिल्स में वर्क करते हैं. बट जतिंदर फील्स सैड टू सी द डर्टी वाटर फ्रॉम द मिल्स बींग डिस्चार्ज इन टू द रिवर्स. लेकिन जो जतिंदर है वो बहुत ज़्यादा सैड है क्योंकि इन मिल्स से निकलने वाला जो डर्टी और पॉल्यूटेड जो वाटर होता है उसको जो है इन रिवर्स में जो है फ्लो किया जाता है, और ये जो है पॉल्यूशन का कारण बनता है. इसकी वजह से है रिवर्स हैं वो पॉल्यूटेड हो जाती है. इसीलिए जतिंदर जो है इस बारे में चिंतित रहता है. अगर सिक्स में डर्टी वाटर फ्रॉम फैक्ट्रीज बीइंग रिलीज्ड इनटू ए रिवर. फैक्ट्रीज से निकलने वाला जो डर्टी वाटर है वो इन रिवर्स में रिलीज़ किया जाता है जो कि पॉल्यूशन का एक मेन रीज़न है. People of Punjab wear traditional dresses on the occasion of the harvest festivals like Baisakhi. Women wear salwar kameez and dupatta. Men wear lungi kurta and colorful turbans. You can observe it in figure 7. Dear students, जो इस बेसिन के जो लोग हैं जैसे पंजाब और हरियाणा के जो लोग हैं ये लोग जो हैं अपने हार्वेस्टिंग सीजन पे जो हैं ट्रेडिशनल ड्रेसेस पहनते हैं. जैसे फसल कटने के समय वो अपने परंपरागत परिधानों को पहनते हैं जैसे कि बैसाखी का त्यौहार आता है इस समय औरतें हैं या वहाँ की जो औरतें हैं वो सलवार और कमीज़ पहनती हैं और साथ में दुपट्टा लेती हैं
और जो वहाँ के पुरुष हैं वो लुंगी कुर्ता पहनते हैं और साथ में कलरफुल टर्बन्स यानी रंग बिरंगी पगड़ियाँ भी लगाते हैं। डियर स्टूडेंट्स, यू कैन ऑब्जर्व फिगर 7, पीपल ऑफ पंजाब वियरिंग देयर ट्रेडिशनल ड्रेसेस ऑन द ओकेजन ऑफ द हार्वेस्ट फेस्टिवल बैसाखी। तो यहाँ पे आप फिगर 7 में देख रहे हैं कि पंजाब के जो लोग हैं वो अपने ट्रेडिशनल ड्रेसेस यानी परंपरागत परिधान पहनते हैं। उनका जो हार्वेस्ट फेस्टिवल है यानी फसल कटाई का जो फेस्टिवल है बैसाखी, उस पर बैसाखी जो है पंजाब का मेन फेस्टिवल माना जाता है और ये उनका हार्वेस्टिंग फेस्टिवल होता है। इस ओकेज़न पर वो डिफरेंट टाइप के डांसेस परफॉर्म करते हैं और जो है अपनी ट्रेडिशनल ड्रेसेस में सारा परफॉर्मेंस देते हैं। प्लांट लाइफ इन सतलुज बेसिन। Due to clearing of land for farming and human settlement, Punjab and Haryana have lost a larger part of their forest cover. Bush vegetation is found in most parts of these states. Shisham figure 8 and eucalyptus figure 9 trees are found in some of these states. Bahut jyada jo hai खेती करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़मीनें साफ करने के लिए और ह्यूमन सेटलमेंट यानी लोगों को घर बनाने के लिए यानी कि खेती के लिए और जो है रहन सहन के लिए पंजाब में जो है बहुत सारे पंजाब और हरियाणा में बहुत सारे जंगलों को जो है काट दिया गया और यहाँ पर सिर्फ कुछ झाड़ी टाइप की जो वेजिटेशंस हैं वो पंजाब के मोस्ट जो एरियाज़ हैं उनमें पाई जाती हैं। यहाँ फिगर 8 में आप देख सकते हैं कि जो है फिगर 7 में फिगर 8 में जो है शीशम का एक ट्री दिया हुआ है, यहाँ इसकी लीव्स और सीड पॉट्स हैं शीशम ट्री के, और फिगर 9 में है एक यूकेलिप्टस का प्लांट दिया हुआ है जो कि पंजाब और हरियाणा की के मोस्ट पार्ट्स में पाए जाते हैं। तो यहाँ का जो वेजिटेशन है वो मेन जो वेजिटेशन है वो है शीशम के ट्री और यूकेलिप्टस के ट्री और इसके अलावा स्मॉल बशेज। एनिमल लाइफ इन सतलुज बेसिन। ब्लैक बक इज़ द स्टेट एनिमल एंड द नॉर्थन गोशॉक इज़ द स्टेट बर्ड ऑफ पंजाब। ब्लैक बक जो कि पंजाब का स्टेट एनिमल है और नॉर्थन गोशॉक यानी उत्तरी क्षेत्र में पाया जाने वाला बाज, ये है पंजाब का स्टेट बर्ड। ब्लैक बक है वो वन ऑफ द फास्टेस्ट लैंड एनिमल है और नॉर्थन गोशॉक हैं इसको हम बाज के नाम से जानते हैं। ये जो है डेड एनिमल्स और ह्यूमंस होते हैं उनके उनसे अपना फीड करता है यानी उनसे अपना भोजन प्राप्त करता है। बर्ड्स फ्रॉम यूरोप एंड साइबेरिया स्पेंड ए पार्ट ऑफ देयर विंटर इन द स्मॉल पॉन्ड्स लेक्स एंड कैनल्स ऑफ हरियाणा। कई जो बर्ड्स हैं जो कि यूरोप से और साइबेरिया से आते हैं वो अपने विंटर सीजन का पार्ट है यहाँ पर जो है पास करते हैं यानी विंटर सीजन में यूरोप और साइबेरिया से कई तरह के जो बर्ड्स हैं वो यहाँ पर अपना जो रिप्रोडक्शन टाइम है उसको स्पेंड करने के लिए यहाँ पर आते हैं। यहाँ के पॉन्ड्स लेक्स कैनल्स जो हैं हरियाणा के यहाँ पर ये अपना जो है विंटर का एक पार्ट जो है व्यतीत करते हैं। कलरफुल बर्ड्स सच एज पाराकीट सनबर्ड बुलबुल एंड किंगफिशर आर फाउंड इन हरियाणा। इसके अलावा जो है कई तरह के बर्ड्स रंग बिरंगे पक्षी और पाराकीट एक तरह का पैरट होता है सनबर्ड जो कि आप फिगर में देख रहे हैं और किंगफिशर बुलबुल ये जो पक्षी भी हैं वो हरियाणा में पाए जाते हैं। ब्लैक बक को ऑब्जर्व कर सकते हैं, ये एक फास्टेस्ट लैंड एनिमल है और पंजाब और हरियाणा में पाया जाता है। आप है नॉर्थन गोशॉक यानी उत्तरी क्षेत्र में पाया जाने वाला जो बाज है उसको ऑब्जर्व कर सकते हैं, इसको हम बाज के नाम से जानते हैं
और जो ये है डेड एनिमल्स और ह्यूमन बॉडीज से है फीड करता है, यानी अपना भोजन प्राप्त करता है। डियर स्टूडेंट्स, क्या आप जानते हैं कि बाज है उसकी जो उड़ने की गति है वो बहुत ज़्यादा, उसकी जो फ्लाइंग स्पीड है बहुत ज़्यादा होती है, और ये बहुत ही ज़्यादा हाई जो है हायर जो ऊंचाई होती है उस पर ये अपनी उड़ान भरता है। 12 में है एक सनबर्ड का पिक्चर देख सकते हैं, यहाँ पर एक इमेज है जो कि सनबर्ड की है, जो कि एक डाली पर जो लटकी हुई है। तो डियर स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा चैप्टर है, टुडेज़ आवर चैप्टर इज़ कम्प्लीटेड, पार्ट 4th ऑफ चैप्टर 5th, द नॉर्थन प्लेन्स। आई होप यू अंडरस्टूड इट वेरी वेल। थैंक यू फॉर ऑब्जर्विंग एंड वॉचिंग माई लेसन प्लान, एंड हैव ए गुड डे। थैंक यू।